أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما الحياة الدنيا إلا لعب ولهو وللدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون. قد نعلم إنه ليحزنك الذي يقولون فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون. ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتاهم نصرنا. ولا مبدل لكلمات الله ولقد جاءك من نبأ المرسلين. وإن كان كبر عليك إعراضهم فإن استطعت أن تبتغي نفقا في الأرض أو سلما في السماء فتأتيهم بآية ولو شاء الله لجمعهم على الهدى فلا تكونن من الجاهلين. إنما يستجيب الذين يسمعون والموتى يبعثهم الله ثم إليه يرجعون. وقالوا لولا نزل عليه آية من ربه. قل إن الله قادر على أن ينزل آية ولكن أكثرهم لا يعلمون. وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم. ما فرطنا في الكتاب من شيء ثم إلى ربهم يحشرون. والذين كذبوا بآياتنا صم وبكم في الظلمات. ومن يشأ الله يضلل ومن يشأ يجعله على صراط مستقيم. قل أرأيتم إن أتاكم عذاب الله أو أتتكم الساعة وغير الله تدعون إن كنتم صادقين. بل إياه تدعون فيكشف ما تدعون إليه إن شاء وتنسون ما تشركون. انبیاء کی تکذیب اور ان سے بے جا مطالبات. دنیا کی زندگی ان دنیا داروں کے لیے کھیل و تفریح ہے اور آخرت کا گھر ہی اہل تقوی کے لیے بہتر ہے. کیا تم اس حقیقت پر غور و فکر نہیں کرتے؟ ہمیں معلوم ہے کہ ان لوگوں کی باتوں سے آپ کا دل کڑتا ہے. حقیقت میں یہ آپ کو نہیں جھٹلا رہے ہیں، یہ ظالم اللہ کی آیتوں کا انکار کر رہے ہیں. آپ سے پہلے کتنے رسولوں کو جھٹلایا جا چکا، انہوں نے اپنی تکذیب اور اذیتوں پر صبر کیا، یہاں تک کہ انہیں ہماری مدد آ پہنچی. اور اللہ کے فیصلوں کو کوئی بدلنے والا نہیں. اور آپ کے پاس رسولوں کے حالات کا تذکرہ آ چکا ہے. اگر ان کی بے توجہی اور بے رخی آپ کو بہت گراں گزر رہی ہے، تو اگر آپ زمین میں کوئی سرنگ کھود کر یا آسمان میں سیڑھی لگا کر کوئی نشانی لا سکتے ہیں تو لے آئیں. نبی کے دل میں ان کے مطالبات پورا کرنے کی بات ان کی ہدایت کے جذبے سے آتی تھی. اس پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے متنبہ کیا گیا ہے کہ اس فکر میں نہ پڑیں. اگر اللہ چاہتا تو ان سب کو ہدایت پر اکٹھا کر دیتا. اس لیے ان نادانوں کی باتوں میں نہ آئیے، ان کے مطالبات کے لیے پریشان نہ ہوں، نہ اس کی فکر میں پڑیں، نہ اللہ سے ایسا مطالبہ کریں. جو لوگ صحیح معنی میں سنتے ہیں وہ قبول کرتے ہیں، اور جو مردہ ہیں زندہ ہوتے ہوئے بھی بے حس مردوں کی طرح ہیں، انہیں اللہ قبروں سے اٹھائے گا اور اس کی طرف ہی انہیں جانا ہے. وہ کہتے ہیں کہ ان پر ان کے رب کی طرف سے کوئی نشانی کیوں نہیں اتری، ویسی ہی نشانی جیسی انہیں چاہیے تھی. آپ کہہ دیجئے کہ اللہ نشانی اتارنے پر قادر ہے، لیکن اکثر لوگ نادان اور جاہل ہیں،
इनके भेजा मुतालबात की बिना पर अल्लाह निशानी नहीं उतारा करता। ज़मीन में जितने जानदार हैं, फिज़ा में अपने बाजुओं से उड़ने वाले जितने परिंदे हैं, वो तुम्हारी तरह की मखलूकात की जिंस दर जिंस है। हमने अपने नविश्ते में कोई कमी नहीं रखी और फिर सबको अपने रब की तरफ समेट कर ले जाया जाएगा। जिन लोगों ने हमारी आयतों को झुठलाया वो तारीकियों में भटकने वाले बहरे गूंगे हैं। अल्लाह जिसको चाहे गुमराही में डाल दे और जिसको चाहे सिरात मुस्तकीम पर गामजन कर दे। इनसे कहिए कि अगर तुम पर अल्लाह का अजाब आए या क़यामत आ जाए तो तुम अल्लाह के अलावा किसको पुकारोगे। अगर तुम अपनी बातों में सच्चे हो, अपनी देव माला पर यकीन रखते हो तो उन्हें पुकारो। हाँ, तुम अल्लाह ही को पुकारोगे फिर वो अगर चाहेगा तो तुम्हारी मौत को टाल देगा और तुम ऐसे हालात में अपना शिर्क भूल जाते हो। सूरतुल अनआम की यह आयत करीमा आयत नंबर 32 से आयत नंबर 41 तक आपके सामने पढ़ी गई है और आयात का तर्जमा पेश किया गया है। दुनिया की ज़िंदगी की तस्वीर कुरान पाक में मुख्तलिफ मकामात पर पेश की गई है कि जो लोग दुनिया की ज़िंदगी में मुनहमिक होते हैं, अल्लाह से गाफिल होते हैं, पैगंबर उन्हें याद नहीं होते, फरिश्तों से उनका राबता नहीं होता, बस ये दुनिया की जो मादी ज़िंदगी है इसमें लगे रहते हैं, उनके दिल स्याह हो जाते हैं, उनके जहनों में कोई आला फ़िक्र नहीं आता और वो इस दुनिया की मादी चीज़ों में ऐसा लगते हैं कि उनके अंदर न कोई बुलंद फ़िक्र पैदा होता है, ना अच्छा अमल वजूद में आता है, बस दुनिया की ज़िंदगी को वो खेल कूद समझते हैं, तफरी समझते हैं, पूरी ज़िंदगी तफरी में गुजार देते हैं, लज्जतों में गुजार देते हैं, शहवतों में गुजार देते हैं, खेल कूद में गुजार देते हैं। उन्हें होश ही नहीं आता कि अल्लाह क्या चाहता है, उन्हें होश ही इसका नहीं आता कि अंबियाए किराम की बेइज्जत क्यों हुई और वो क्या पैगाम देते रहे। हालांकि फरमाया गया कि आखिरत का जो घर है, इस दुनिया के बाबात की जो ज़िंदगी है, असल ज़िंदगी तो वो है। ये दुनिया तो आनी जानी है और इसकी बड़ी मुख्तसर कहानी है और इंसान का हाल ये है कि उसको जो ज़िंदगानी मिली है इस दुनिया में बड़ी महदूद है, बड़ी मशकूक है, बड़ी गैर मुतबर है। ये तक किसी जवान को पता नहीं कि उसको अधेड़ उम्र मिलेगी, किसी अधेड़ उम्र वाले को पता नहीं कि बुढ़ापा मिलेगा। कौन है जो बचपन में चला जाएगा, कौन है जो जवानी में रुख्सत होगा, किस वक्त किसके लिए पयाम मौत आएगा, कहाँ आएगा, किस तरह आएगा, किसी को पता नहीं। इस एतबार से एक अंधेरा है, मुस्तकबिल का इल्म नहीं है। अल्लाह ही है जो आलिमुल गैब व शहादा है और अल्लाह ताला ने मौत व हयात के फैसले फरमा रखे हैं। तो वाकया ये है कि आखिरत की जो ज़िंदगी है अहले ईमान के लिए, अहले तक्वा के लिए, अहले दीन के लिए, उससे बेहतर कोई ज़िंदगी नहीं। वही दवामी ज़िंदगी है, वही असल राहत की ज़िंदगी है। वहाँ अल्लाह ताला ने हर तरह की नेमत रखी है और कोई खटका नहीं रखा है, कोई ख़तरा नहीं, कोई खौफ नहीं। एक मरतबा वहाँ जाने के बाद फिर अबदुल आबाद की जो ज़िंदगी अता फरमाई जाएगी उसका कभी ख़ात्मा नहीं और उसकी लज्जतों का कभी सिलसिला ख़त्म होने वाला नहीं। तो फरमाया जा रहा है कि लोगों, तुम लोग अपनी अक्ल से समझ से काम क्यों नहीं लेते। ये तो दुनिया और आखिरत का एक मुख्तसर सा तकाबुल है। अब उसके बाद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का मुकर्रमा में जिन हालात से दो चार थे, जिस तरह आपको दुख दिया जाता था, तकलीफ़ दी जाती थी, मजाक उड़ाया जाता था, पपतियाँ कसी जाती थी, आपके असहाब पर जो जुल्म होता था और आप देखते थे, बिलाल को तड़पता देखते थे, खुबैब व खब्बाब पर जुल्म देखते थे, अम्मार व यासिर व सुमैया पर जुल्म देखते थे, दिल आपका फटा जाता था, आपके लिए बर्दाश्त करना मुश्किल होता था। और फिर जो मुतालबात होते थे काफिरों की तरफ से, ये दिखाइए, ये दिखाइए, ये निशानी बताइए, आप बड़े अगर नबी हैं और सच्चे हैं और अल्लाह से आपका राबता है तो फला फला मुतालबे हमारे पूरे कीजिए। उनके मुतालबात का तस्करा कुरान पाक की सूरतुल इसरा में और दीगर सूरतों में फरमाया गया है। तो ये जो माहौल था,
नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए ऐसा आजमाइशी माहौल था, ऐसे सख्त इम्तिहान का माहौल था, ऐसे कर्ब का माहौल था, जिसमें कभी कभी आपके दिल में ये ख्याल आता और कभी अल्लाह से आप ये दरख्वास्त कर देते कि अल्लाह निशानियाँ दिखा दे। ये जो हालत होती थी जब लोग साथ नहीं दे रहे हैं, जो करीब थे वो दूर हो गए, जो रिश्तेदार थे वो अनजाने बन गए। कल तक जो अमीन कहते थे, सादिक कहते थे और मोहब्बत करते थे और ये कहते थे कि ये तो आँखों का तारा है, वो सब के सब बदल गए, इसलिए कि उनके नज़रियात के ख़िलाफ़, उनके अकायद के ख़िलाफ़ नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तौहीद की खुली और साफ दावत दी और शिर्क के ख़िलाफ़ अलम बलम कर दिया। ये उन्हें गवारा नहीं था, उनके अफकार, उनके नज़रियात, उनके अकायद, उनकी रिवायात, बाप दादों से जो कुछ उनको मिला उसके ख़िलाफ़ वो सुनने के लिए तैयार नहीं थे। तो अल्लाह ताला किस तरह तसल्ली दे रहा है इसके लिए, इसमें हम सब के लिए और क़यामत तक जो लोग भी दीन का काम करें, दावत का काम करें, इस्लाह का काम करें, उनके लिए तसल्ली का सामान अल्लाह ने फरमाया, ए नबी ये आपको नहीं झुठला रहे, यानी आप पर जो कैफियत तारी हैं, जिस तरह नफ्सियाती चोट लग रही है और जैसे आप ज़हनी आजमाइश में हैं और आपका दिल टूट रहा है और आप रंजीदा होते हैं, तो वाकया ये है कि ये आपको नहीं झुटला रहे, ये जालिम अल्लाह की आयतों को, अल्लाह की निशानियों को झुटला रहे, उनका इनकार कर रहे। और फिर दूसरी बात ये फरमाई गई कि जो अंबियाए किराम गुज़र चुके हैं, आप उनकी ज़िंदगी को अपने सामने रखिए। अब देखिए कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने 950 साल तक अपनी कौम में काम किया, उनसे किसी मफाद का मुतालबा नहीं किया, एक पैसा नहीं मांगा, अपनी जान लगा दी, माल लगा दिया, वक्त लगा दिया, दिमाग लगा दिया, उनको दावत देते रहे, उनकी इस्लाह के लिए पूरी ज़िंदगी सर्फ की। हज़रत हूद ने, हज़रत सालिह ने, हज़रत लूत ने, हज़रत शुएब ने, हज़रत इब्राहिम ने, साबिका अम्बिया ने, उनके बाद के अम्बिया ने जो क़ुरबानियाँ दी हैं, जिनका तज़किरा अल्लाह ताला ने कुरान पाक में किया और ख़ासतौर पर मक्की सूरतों में किया, वो याद दिलाया जा रहा है। وَلَقَدْ كُذِّبَتْ رُسُلٌ مِّن قَبْلِكَ فَصَبَرُوا عَلَى مَا كُذِّبُوا وَأُوذُوا حَتَّى أَتَاهُمْ نَصْرُنَا। आपसे पहले रसूलों को झुठलाया गया और उनको सताया गया, उन्होंने सब्र किया, झुठलाया गया, सब्र किया, तकलीफें दी गई, सब्र किया, यहाँ तक कि हमारी नुसरत का फैसला हो गया, नुसरत आ गई। और जब अंबिया की नुसरत अल्लाह फरमाता है तो कुरान खुद कहता है वमा आमना माहु इल्ला कलील, 950 साल की मेहनत के बावजूद थोड़े से लोग थे जो हज़रत नूह के साथ थे और अक्सरियत झुठलाने वाली थी, काफिर थी, मुशरिक थी। और अल्लाह के गिना का ये हाल है कि अल्लाह ने नूह अलैहिस्सलाम और थोड़े से लोग जो उनके साथ थे, बस सिर्फ उनको अपनी नुसरत से नवाजा, उनकी हिफाजत फरमाई, कश्ती उनके लिए फराहम करवाई, बाकी अक्सरियत को, लाखों इंसानों को ख़त्म कर दिया। यह है खुदा का गिना, खुदा की बेनियाजी, जिससे डरना चाहिए। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम का भी यही वाक़या, थोड़े से लोगों ने उनको माना एक लंबी जद्दोजहद के बावजूद और अक्सरियत को अल्लाह ताला ने झुलसा के रख दिया। यही सूरत हाल हज़रत सालेह के साथ हुई, हज़रत लूत के साथ हुई। हज़रत लूत के मानने वाले बस मादूद चंद, इतनी मेहनत के बावजूद अल्लाह का नबी मेहनत कर रहा है और नाकामी दिखाई दे रही, और यहाँ तक कि अल्लाह ताला ने हज़रत लूत से कह दिया कि बस अपने लोगों को लेकर बस्ती से निकलो और इन पर सुबह ही सुबह अजाब आने वाला है। फिर जो भयानक अजाब आया है, दुनिया की कौमों में किसी पर वो अजाब नहीं आया जो कौम लूत पर आया। तो रसूल अकरम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अल्लाह ताला ये फरमा रहा है, आपसे पहले रसूलों को झुठलाया गया और उन्होंने सब्र किया, तकजीब पर, ईज़ा पर सब्र किया, यहाँ तक कि हमारी मदद आई। तो अल्लाह की मदद कब आएगी, किस तरह आएगी, अल्लाह ही जानता है। हमारा काम सिर्फ ये है कि हम अल्लाह से उसकी मदद मांगें, अल्लाह से दुआ करें, हम अल्लाह का दिया हुआ काम करें,
हम दुनिया के इंसानों को अल्लाह की तरफ बुलाएं, अल्लाह से जोड़ें, अल्लाह से मिलाएं और तौहीद की दावत दें और अल्लाह का तारुफ कराएं और उनके दिलों के अंदर से कुफ्र और शिर्क को निकालने की कोशिश करें। सिर्फ कोशिश कर सकते हैं। वरना वाला मुबद्दिल अली कलिमातिल्लाह, अल्लाह के फैसलों को कोई बदल नहीं सकता। और अंबिया किराम के वाक़ियात कुरान पाक में इसीलिए सुनाए गए कि सबसे पहले तो नबी आखिरुज़्ज़मा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके सहाबा सबक लें, इबरत हासिल करें और उन वाक़ियात को पढ़कर अपने लिए निज़ाम तय करें। और फिर अल्लाह ने आगे बढ़कर इतनी ज़बरदस्त बात कह दी وَإِن كَانَ كَبُرَ عَلَيْكَ إِعْرَاضُهُمْ فَإِنِ اسْتَطَعْتَ أَن تَبْتَغِيَ نَفَقًا فِي الْأَرْضِ أَوْ سُلَّمًا فِي السَّمَاءِ فَتَأْتِيَهُمْ بِآيَةٍ۔ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام سے ان کا خالق کہہ رہا ہے، مالک کہہ رہا ہے، رب کہہ رہا ہے، پروردگار کہہ رہا ہے، محبت کرنے والا کہہ رہا ہے کہ آپ کو یہ بہت بھاری گزر رہا ہے، سخت تکلیف دہ ہے کہ لوگ آپ کی سن نہیں رہے، लोग कतरा रहे हैं, आपके खिलाफ़ जा रहे हैं, आपको गालियां दे रहे हैं, आपके खिलाफ़ तबसरे कर रहे हैं, फप्तियां कस रहे हैं, आप पर कितना भारी हो रहा है। तो अगर आप ये कर सकते हैं कि ज़मीन में कोई सुरंग खोद लें या आसमान में सीढ़ी लगा लें और कोई निशानी ले आए तो ले आए। अल्लाह अपने नबी से ये कह रहा है, यानी ये कह रहा है कि इस सिलसिले में मायूस हो जाइए, हम चाहेंगे तो निशानी दिखाएँगे, हम चाहेंगे तो सबको हिदायत के लिए मजबूर कर देंगे और हम चाहेंगे तो उनको महरूम रखेंगे। वलौ शा अल्लाहु लजमअहुम अलल हुदा फलतकुनन मिनल जाहिलीन। अल्लाह चाहता तो सबको हिदायत दे देता, दुनिया में कोई काफिर होता ही नहीं, कोई मुशरिक होता ही नहीं, कोई जालिम होता ही नहीं। अब अल्लाह की मशीयत कुछ और है अगर, और उसने हर तरह के लोगों को पैदा किया है और अंबियाए किराम की लंबी मेहनतों के बावजूद भी थोड़े से लोग हैं जो हिदायत की तौफीक हासिल करते हैं। तो अल्लाह ताला नबी से फरमा रहा है कि नादानों की बातें मत कीजिए, और यह कह रहा है कि जो सही माना में सुनते हैं वही कबूल करते हैं, बाकी मुर्दे हैं। जो बात नहीं सुनते, हक कबूल नहीं करते, मुँह मोड़ते हैं, कतराते हैं और गालियाँ बकते हैं और मजाक उड़ाते हैं, इनके लिए अल्लाह की तरफ से सजा तय है, यही निज़ाम इलाही है। इसलिए आप इनसे उम्मीद मत करें, अल्लाह चाहेगा तो निशानियां भी दिखा देगा और अल्लाह तो कादिर है कि वो जिस वक्त चाहे जैसी चाहे निशानी ला के दिखा दे। और फिर ये फरमाया गया कि आप जितने भी रेंगने वाले जानवरों को देख रहे हैं, बिलों में जो कीड़े मकोड़े हैं, फ़ज़ा में जो परिंदे उड़ रहे हैं, जंगल में जो दरिंदे हैं और जहाँ जहाँ भी जिस किस्म के भी जानवर हैं, ये आप ही की तरह की मखलूक़ात हैं। उनको हमने अलग सलाहियतें दी हैं, उनको हमने अलग मलकात अता किए हैं और उनका हमने अलग काम रखा है। और कुरान पाक में ये भी फरमाया गया कि उनमें से सब हैं जो अल्लाह की तस्बीह कर रहे हैं, हर ज़र्रा अल्लाह ताला के नगमे गा रहा है, पहाड़ हो, जमादात हो, नबातात हो, हैवानात हो, सब अल्लाह की तस्बीह में और हम्द व सना में मशगूल है। और ये फरमाया गया वलाकिन ला तफ़क़हूना तस्बीहहुम, वो तो अपनी तस्बीह कर रहे हैं, ए इंसानों तुम उनकी तस्बीह नहीं समझते। हम जो अपने को ज़बील वक़ूल कहते हैं और हम जो अपने इम्तियाज का इजहार करते हैं और हम कि हमारे अंदर फ़लसफ़ी है, मुफक्किर है, अल्लाह कहता है तुम नहीं समझते। यानी इंसान से कह रहा है कि तुम नहीं समझते। जो उनकी तस्बीह का अंदाज़ है, अल्लाह ने उनके अंदर जो आदात पैदा की और अतवार पैदा की, वो अल्लाह जानता है। और उनको अल्लाह ने जो तबई सलाहियत और शऊर अता फरमाया है वो उसका इस्तेमाल करते हैं और सब अल्लाह के साथ मगन हैं। और बाकी जो लोग भी मुनकिराना रवैया अख्तियार करते हैं, कुफ्र को तरजीह देते हैं, फरमाया कि वो सुम्मुन बुकमुन फिज़ुलुमात हैं, तारिकियों में हैं, अंधे हैं, बहरे हैं, गूंगे हैं और सिरात मुस्तकीम से महरूम हैं। अल्लाह चाहता तो सिरात मुस्तकीम पर उन सबको गामजन कर देता, लेकिन अल्लाह की ये मर्ज़ी नहीं है, ये मंशा नहीं है। क्यों नहीं है, क्या हिकमत है, उसको तो अल्लाह ने जाहिर फरमा दिया कि इस दुनिया को जन्नत बनाना मकसूद नहीं है,
ये इम्तिहान की जगह है, इब्तिला की जगह है, आजमाइश की जगह है, मौत की जगह है, बीमारी की जगह है, तूफान की जगह है, जलजलों की जगह है। हाँ, कुछ सामान भी दिया गया है, ज़ीस्त का सामान भी दिया गया है। वलकुम फिल अर्ज़ मुस्तकर्रुन व मताउन इला हीनिन, इस ज़मीन पर जाय करार अता फरमाई गई है, सामान ज़ीस्त दिया गया है, कुछ लज्जत की चीज़ें भी मौजूद हैं, लेकिन कब छिन जाएंगी, कब मिल जाएंगी, किसको मिलेंगी, कौन इज्जत की कुर्सी पे बैठेगा, कौन जिल्लत के गार में फेंक दिया जाएगा, अल्लाह जानता है और वही कादिर मुतलक है। इसलिए कुरान पाक की इन आयात पर गौर करना चाहिए, और ख़ास तौर पर ऐसे हालात में जब ऐसा लग रहा हो कि कुफ्र ही गालिब आ रहा है, शिर्क गालिब आ रहा है और जुल्म गालिब आ रहा है और आते ही चला जा रहा है, तो क्या बात है, कहाँ इस्लाही कोशिशें, दावती, तबलीगी और तालीमी कोशिशें कामयाब क्यों नहीं हो रही। तो रुजू कर लेना चाहिए कि हजरत नूह ने जितनी लंबी मेहनत की है उतनी तो कोई कर ही नहीं सका है, और हजरत हूद की मेहनतों, हजरत साले की मेहनतों, हजरत लूत और हजरत इब्राहिम की मेहनतों पर गौर करना चाहिए। अगर गौर किया जाएगा तो गोया माजी से हमें हाल के लिए मवाद मिल जाएगा और मुस्तकबिल के लिए भी हमारे पास इबरतें जमा हो जाएंगी, और फिर उसके बाद हम अल्लाह से मायूस नहीं होंगे, हालात से मायूस होंगे और हालात के बीच काम करेंगे जो काम अल्लाह ने सौंपा है। क्योंकि हम अल्लाह से मायूस नहीं हैं इसलिए वो काम करते रहेंगे, मरते दम तक करेंगे, हक बोलेंगे, हक लिखेंगे, हक कहेंगे, हक की दावत देंगे और बातिल का इब्ताल करेंगे। ये काम अंबियाए किराम के तरीक़ेकार पर करते रहेंगे, इसको किसी हालत में नहीं छोड़ेंगे, और याद रखेंगे कि मन यशाइल्लाहु युद्लिल व मन यशा यजअलहु अला सिरातिम मुस्तकीम, अल्लाह जिसको चाहे गुमराही पर डाल दे और जिसको चाहे सिरात मुस्तकीम पर गामजन फरमा दे। सब कुछ अल्लाह की कुदरत में है, और फरमाया कि तुम देखते हो कि अल्लाह का अजाब आता है या जिस वक्त भी आ सकता है, और या कोई मुसीबत आए तो तुम सिवाय अल्लाह के किसको पुकारते हो। जब देखते हो कि अब मुसीबत ऐसी है कि न देवता काम आ रहा है न देवी, कोई न वास्ता काम आ रहा है न वसीला, तो इंसान की फितरत बोल पड़ती है ए अल्लाह, गॉड कहे कोई, ईश्वर कहे कोई, लॉर्ड कहे कोई, अल्लाह कहे कोई, वो उसको जिस नाम से भी जानता हो जो आसमानों के ऊपर है, जिसके हाथ में सारी कायनात है, उसको बेसाख्ता और बेचैनी से पुकारता है। ये इसी को फरमाया कुल अरअयतकुम इन अताकुम अज़ाबुल्लाहि أو أتتكم الساعة أغير الله تدعون إن كنتم صادقين, क्या अल्लाह के अलावा किसी और की दुहाई देते हो ऐसे मौक़ों पर? उस वक्त तुम्हारी फितरत फट पड़ती है, तुम्हारा अंदरून बोलता है, तुम्हारा ज़मीर चीखता है और तुम अल्लाह को पुकारते हो। तो फरमाया कि बल इयाहु तदउन, तुम उसी को पुकारते हो, और फिर उसका फ़ैसला होता है तो वो तुम्हारी मुसीबत टाल देता है। कुरान पाक में मुख्तलिफ मकामात पर इसका जिक्र है कि काफिर और मुशरिक निकलते दरियाई समंदरी सफ़र में कश्तियों पर बैठते, बड़े खुश और मगन होकर चलते हो, फिर कहीं बवर में फंसते या तूफान देखते तो अब उस वक्त अपनी मूर्तियाँ फेंक फाँक देते और ए अल्लाह पुकारने लगते, और अल्लाह उनको नजात दे देता अपने करम से। और ये फरमाता कि फिर जब वो वापस आते अमन की हालत में होते फिर इनकार शुरू कर देते। ये इंसान की जो तबीयत है इसका कुरान पाक में तस्करा फरमाया गया है, यानी कोई ऐसी बात नहीं है कि जो न समझी जाए। बार बार ज़िंदगी की में इसी के तजुर्बे होते हैं, जब कोई मुसीबत आ जाती है तो उस वक्त देखते हैं आप लोगों को कि किस तरह से मुसलमान हैं तो मस्जिदों में, और गैर मुस्लिम मुशरिक हैं, हिंदू हैं तो मंदिरों में, और जहाँ जहाँ जिनके लिए कोई वसीला होता है जिसके बारे में वे समझते हैं कि वहाँ से हमको राहत मिलेगी, उधर भागते हैं सब, इसलिए कि उनके ज़मीर में, उनके अंदरून और बातिन में अल्लाह की एक छुपी हुई मारिफत है, उनकी फितरत अल्लाह को जानती है। घर का माहौल
अल्लाह की मारिफत अगर नहीं पैदा कर सका है तो अल्लाह की मारिफत से महरूम होने के बावजूद भी अपने बातिन और अपने अंदरून और अपने ज़मीर की पुकार को सुनने पर मजबूर हो जाते हैं। कुरान पाक में इसका भी जिक्र फरमाया गया है कि अल्लाह ताला ने इंसानों की फितरत में ये बात वदीअत फरमाई है, फितरत अल्लाह अल्लती फतर अन्नास अलैहा ला तब्दील लिखल्किल्लाह ज़ालिका दीनुल क़य्यिम। अल्लाह ने जो फितरत बनाई है, जो नेचर बनाई है, और अल्लाह ने जो दीन अता फरमाया, दीन में और फितरत में कोई तजाद नहीं बल्कि दोनों के अंदर हम आहंगी, ये बात इरशाद फरमाई गई। इसी को नबी पाक अलैहिस्सलाम ने यूँ फरमाया, जो बच्चा पैदा होता है किसी घराने में, किसी मज़हब के मानने वालों के दरमियान पैदा, वो मासूम होता है, वो महफूज होता है, उसकी तख्ती साफ होती, बाद में बिगाड़ पैदा किया जाता है। तो ये हकायक हैं। और फिर ये कि अल्लाह ताला ने हज़रत आदम को वजूद अता फरमा कर उनके ज़रिए से जो औलाद पैदा होनी थी क़यामत तक, उनका एक माशर बरपा किया था जिसका कुरान पाक में सूरतुल आराफ में तस्करा फरमाया गया। और फिर अल्लाह ने अपनी तजल्ली फरमाई थी और अल्लाह ने ये फरमाया था अलस्तु बिरब्बिकुम, ज़ाहिर है कि अल्लाह की जो तजल्ली देखी तमाम इंसानों ने, तमाम मज़हब के लोग जो बाद में किसी न किसी मज़हब से वाबस्ता हो गए, तो उन्होंने बेसाख्ता कहा भला क्यों नहीं, आप हमारे रब हैं। तो ये अल्लाह ने दीदार कराया था, ये वो तजल्ली थी जो अल्लाह ताला ने इस दुनिया में जिस तरतीब से इंसान पैदा हुए हैं उससे पहले एक आलम मिसाल में या इसी दुनिया में किसी न किसी शक्ल में उनको वजूद अता फरमा कर, उनके सामने अपनी तजल्ली का इजहार फरमा कर, उनके उनकी फितरत में अपनी मारिफत की ये झलकी वदियत फरमा दी थी। बहरहाल ज़रूरत इसी बात की है कि पूरी दुनिया के इंसानों और तमाम मज़ाहिब के मानने वालों के अंदर छुपी हुई इसी मारिफत, दबी हुई इसी मारिफत को मुखातब किया जाए और उनके ज़मीरों को पुकारा जाए, उनके अंदरून में एक अल्लाह की माबूद बरहक की जो पहचान छुपी हुई है, दबी हुई है, उस पहचान को नुमाया किया जाए, उसके ऊपर से गर्द को झाड़ दिया जाए और उनकी फितरत पर जो धब्बे आ गए हैं, मैल कुचैल आ गया है, उसे साफ कर दिया जाए, आईना मुजल्ला हो जाए, इसकी सबसे ज़्यादा ज़रूरत है। और यही काम नहीं हो रहा है, इसकी ज़रूरत हिंदुस्तान में भी है, दुनिया के हर खित्ते में है। अगर इस पर पूरी तवज्जो मुसलमान अपनी मरकूज़ कर दें तो इंशाअल्लाह बेशुमार ऐसे इंसान होंगे जिनकी फितरत मुजल्ला और मुसफ़ा हो जाएगी। बाकी जिनके बारे में ये है कि मन यशा इल्लाहु युद्लिल, अल्लाह ताला जिसको महरूम कर देना चाहता है उसको हिदायत नहीं देना चाहता है, तो वहाँ तो भाई अल्लाह से तो कोई सवाल किया नहीं जा सकता। मालिक है, खालिक है, कादिर है, बादशाह है, शहनशाह है, वो जो फैसला फरमाएगा उससे कोई बासपुरस नहीं हो सकती, कोई सवाल नहीं हो सकता। और बाकी सारी मखलूक़ात हैं और उन मखलूक़ात से उनका मालिक सवाल करता है, जब चाहे सवाल करे और जब चाहे उनको तंबीह फरमाए, ये हक़ सिर्फ़ और सिर्फ़ उसी का है। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।